इलेक्ट्रिक केटल में सूप बनाने के लिए मैंने लिया है हाफ कप गोभी, जिसे बारीक काट लिया है, हाफ शिमला मिर्च, इसे भी बारीक काटा है। यहाँ जितनी भी सब्जियां मैंने ली हैं सबको बारीक काट लिया है मैंने। यह है हाफ गाजर बारीक कटा हुआ, 2 मशरूम, इसे भी बारीक काट लिया है, मुट्ठी भर मटर के दाने, एक स्मॉल साइज का बारीक कटा हुआ प्याज, एक मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ टमाटर, 5-6 लहसुन की कलियां बारीक कटी हुई और एक हरी मिर्च। अब चलिए केटल में सूप बनाना शुरू करते हैं। केटल में सूप बनाने के लिए सबसे पहले इसमें डालें 2 गिलास पानी। अब इस पानी को बॉईल होने के लिए रखते हैं। पानी बॉईल होना शुरू हो गया है, अब इसका स्विच ऑफ कर दें। अब इसमें एक एक करके सारी सब्जियां डाल दें। गोभी, मटर, गाजर, मशरूम, शिमला मिर्च, टमाटर, प्याज, हरी मिर्च, गार्लिक और नमक स्वादानुसार। अब इसे 3-4 मिनट के लिए बॉईल करें। बॉईल होना शुरू हो गया है। एक बार चला दें। तीन से 4 मिनट के बीच में जब आपको ऐसा लगे कि ये उबल कर बाहर आ जाएगा, आप तुरंत उस टाइम में स्विच ऑफ कर दें। ऐसा आप 4-5 बार कर दें। चला दें, सावधानी पूर्वक चलाएं, क्योंकि जब आप चलाएंगे तो ये आपके हाथ में इसका गर्म भाप लग सकता है। तो जब भी चलाएं स्विच ऑफ करके चलाएं, फिर स्विच ऑन कर दें। ये बॉईल हो चुका है, अब इसका स्विच ऑफ कर दें। अब इसे छान लें। एक मैशर से मैश करें। ज़्यादा बारीक मैश ना करें, थोड़ा दरदरा ही रहने दें। अब इसमें छाना हुआ वही पानी मिक्स कर दें, सब्जियों वाला पानी मिक्स कर दें इसमें।
अब इसमें डालें काली मिर्च का पाउडर, काला नमक, छोटा टुकड़ा आप इसमें बटर का डाल दें, मिक्स कर दें इसे। वेजिटेबल सूप टेस्टी होने के साथ साथ बहुत ही हेल्दी भी होता है और ये केटल में जल्दी तैयार भी हो जाता है। अगर आपको आज का ये रेसिपी पसंद आता है तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।